चून चून सुबह हो गई। कितना प्यारा दिन है। जब जी चाहे दाना खाऊं, जब जी चाहे पानी पीऊं, कितना मजा आता है। कबूतर चाचा, आप उदास क्यों बैठे हैं? आपने दाना क्यों नहीं खाया? नहीं बेटा, मैं बीमार नहीं हूँ। आज से रमजान शुरू हुआ है। हम दिन में कुछ नहीं खाते पीते, इससे रोजा कहते हैं। पूरा दिन कुछ नहीं खाते, लेकिन भूख तो बहुत लगती होगी ना? हाँ, भूख लगती है, प्यास भी लगती है, लेकिन इससे हमें एहसास होता है कि जिनके पास खाना नहीं, उन्हें कैसा लगता होगा। तो क्या सिर्फ भूखा रहने से ही मदद मिलती है? नहीं बेटा, रोजा हमें सिखाता है कि कमजोरों की मदद करें। शाम को इफ्तार में हम खजूर खाकर रोजा खोलते हैं। अरे, ये छोटी चेंटी कितनी मुश्किल से दाना उठ रही है। चाचा, क्या हम उसकी मदद कर सकते हैं? बिल्कुल, यही तो रमजान की असल सीख है ना, बांटना और प्यार करना। ये लो, ये दाने तुम्हारे लिए हैं। रमजान मुबारक। मेरे लिए? बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे बहुत खुश कर दिया। आ गई अफ्तार की घड़ी। आओ, आज सब मिलकर खजूर खाते हैं। आज मुझे समझ आया, रमजान सिर्फ भूख रहने का नहीं, बल्कि दूसरों को खिलाकर खुशी देने का नाम है। बांटने से प्यार बढ़ता है। ये लो, तुम भी खुश रहो। रमजान मुबारक। प्यारे बच्चों, याद रखो, रमजान हमें सिखाता है कि बांटने से मोहब्बत बढ़ती है। जैसे चिड़िया ने सीखा बांटना, वैसे ही हम भी सबके साथ मोहब्बत बांटें। रमजान मुबारक। आओ सब मिलकर खाना बांटें। बांटने से मोहब्बत बढ़ती है। प्यारे बच्चों, आपके लिए आज प्यारी सी वीडियो। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आप सभी को वीडियो पसंद आए तो मुझे सपोर्ट करें। एक लाइक, एक प्यारा सा कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। प्यारे दोस्तों, आप सभी को वीडियो पसंद आए तो मुझे सपोर्ट करें। एक लाइक, एक प्यारा सा कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर